तो अगर आपका पास भी डोमिनार है मेरे जैसा और आपका जो बाइक है वो सामने का डिस्क और पीछे का डिस्क खींच खींच वाला आवाज़ हो रहा है, तो वो आवाज़ कैसे सॉल्यूशन करता है वो मैकेनिक के पास बहुत लोग ले चले जाते हैं। अब मैकेनिक के पास ले जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप घर में भी ये वाला जो माना प्रॉब्लम है वो सब सॉल्व कर सकते हो। तो चलो कैसे वो किच किच वाला आवाज़ मैं सॉल्व करता हूँ, कैसे ब्रेक पे निकल के वॉश करके फिर से रीइंस्टॉल करता हूँ, सब आप लोगों का सब शेयर करता हूँ। तो चलो कैसे क्या करता हूँ देखते रहो। तो सामने वाला ब्रेक खोलने के लिए ये जो लिंक देख सकते हो, इसको यहाँ पर लगा के खोलना पड़ेगा। तो उसके लिए पहले ये वाला लॉक अंदर से निकलना पड़ेगा। उसके बाद ये लंकी से ये वाला जो नाट है अंदर से खोलना पड़ेगा। प्लस से वाला जो एक्सल है इसको निकलना पड़ेगा। उसके बाद इसमें जो पत्ती इसको भी बाहर निकलना पड़ेगा। उसके बाद ऐसे लिंकी से एक एक करके जो ब्रेक पैड है उसको निकलना होगा। निकल गया। मेरा जो बाइक है, बाइक खरीदने के बाद फर्स्ट टाइम में खुल रहा है, तो इसको क्या करना है, इसको सैंड पेपर से घिस के थोड़ा फ्रेश करके फिर से लगा देना है। उसके बाद जो आपका जो डिस्क ब्रेक का जो आवाज़ है वो चला जाएगा। तो चलो कैसे करता हूँ मैं देखता हूँ। ये जो सीरीज कागज़ है, मतलब इसको सैंड पेपर कहते हैं। सैंड पेपर से अच्छे से घिस लो, अंदर का जितना भी डस्ट पार्टिकल है वो घिस के फ्रेश कर लो। बहुत लोग क्या करते हैं, मैकेनिक के पास ले चला जाते हैं, तो वो मैकेनिक के पास ले जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मेरा जो बाइक है खरीदने के बाद फर्स्ट टाइम खोल रहा है, जो ब्रेक पैड है वो खोलने के बाद इसको मैं सीरीज का सैंड पेपर से अच्छे से घिस के उसके बाद फिर से लगा दूँगा तो ठीक हो जाएगा। तो क्या होता है कि बहुत दिन से ये जो ब्रेक पैड है अंदर में डस्ट चला जाता है, इसलिए वो आवाज़ करने लगता है। तो ऐसे ही मेरे तरह आप लोग खोल के अच्छे से फ्रेश करके लगा लो तो ठीक हो जाएगा। तो चलो मेरा जो एक सीरीज का जो सैंड पेपर से है इसको घिस के मैं फ्रेश कर लिया हूँ। उसके बाद इसको अच्छे से पानी से वॉश कर लेता हूँ। तो देख सकते हो अच्छे से मैं वाला जो ब्रेक पैड है इसको मैं अच्छे से क्लीन कर लिया हूँ। उसके बाद माइक्रोफाइबर क्लॉथ से अच्छे से सुखा लेता हूँ, मतलब जो पानी है इसको थोड़ा अच्छे से मूछ लेता हूँ। तो देखो कैसे फ्रेश हो गया, पूरा नया जैसा हो गया है। तो ये जो ब्रेक पैड है इसको लगाने से पहले अंदर में भी अच्छे से साफ कर लो। अंदर में भी बहुत सारा डस्ट पार्टिकल रहता है। जैसे पैड लगा हुआ था पहले वैसे ही लगा देना है। थोड़ा सा टाइट है लेकिन लग जाएगा। उसके बाद एक बार जो पत्ती दिया हुआ था पत्ती को भी अच्छे से मूछ लो। मूछ के यहाँ पे ऐसे ही लगा देना है। इसके बाद जो एक्सेल है इसको भी अच्छे से साफ करके
चीज़ से, तो ये वाला जो पत्ती है इसको ऐसे प्रेस करके थोड़ा पूरा सा आएगा। हो गया है। उसके बाद ये कि जैसे खुला था वैसे टाइट लेना है। आप लोग देख सकते हो ये जो ब्रेक है सामने का, इसको खोल के जब वॉश कर रहा था तो उस टाइम कितना डस्ट पार्टिकल अंदर से निकला है, तो इसलिए वो आवाज़ करने लगता है। तो आप लोग भी एक बार ये जो ट्रिक है यूज़ करके देखना, काम में आएगा। सामने का जो ब्रेक है वो तो मैं लगा दिया हूँ वॉश करके फिर से, तो ऐसे आप लोग भी करना। और उसका जो किच वाला आवाज़ है वो चला जाएगा। अभी पीछे का बारी है, तो पीछे का ब्रेक भी खोल के एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे क्या खोलता है और खोल के कैसे वॉश करना है। जो ब्रेक है वो खोलने के लिए पहले ये जो पिन है इसको ऐसे निकालना पड़ेगा। ये जो पिन है इसको निकालना पड़ेगा। देखो 2 ठो पिन निकालने के बाद ये एलेंकी से ऐसे पुश करना है, इसका जो एक्सल है वो उधर निकल जाएगा। देख सकते हो इसका जो एक्सल निकल गया है, एकदम इजी है प्रोसेस है। उसके बाद ये देखो ब्रेक फिट ऐसे ही निकल जाएगा। देखो इसका जो ब्रेक पैड है ये भी निकल गया है, तो इसको भी मैं सैंड पेपर से एक बार घिस के वॉश कर लेता हूँ। ऐसे घिस के एकदम वॉश कर लिया हूँ, आप लोग देख सकते हो। इसको मैं एक बार अच्छे से धो के लेकर आता हूँ। तो धो लेने के बाद आप लोग देख सकते हो कैसे फ्रेश हो गया, पूरा नया जैसा हो गया है। देखो पूरा नया जैसा हो गया है। तो एक बार ये वाला जो ब्रेक कैलिपर है इसको भी थोड़ा वॉश कर लेता हूँ, मतलब थोड़ा फ्रेश करके माइक्रोफाइबर क्लॉथ से अच्छे से मूछ लेता हूँ। जैसे ही खुला था वैसे मैं आप इसको लगा देता हूँ। तो लगाने के लिए पहले जो ब्लैक पैड है इसको पहले अंदर घुसा दूँगा। इधर का भी मैं लगा देता हूँ। लगाने के बाद इसका जो एक्सल है इसको मैं थोड़ा अच्छे से साफ कर लेता हूँ। इसके बाद इधर से ऐसे अभी सही है, अच्छे से घुस गया है। उसके बाद क्या करना है, इसका जो पिन है इसको यहाँ पर लॉक कर देना है। तो आप लोग देख सकते हो कैसे मैं फ्रेश करके लगा के ये जो पिन है ये जो लगा दिया हूँ। तो ऐसे ही आप लोग करना, तो आपका जो ब्रेक का जो किच वाला आवाज़ है वो चला जाएगा। तो अगर ये वाला वीडियो आप लोगों का अच्छा लगा और ये जो टेक्निक है मैं खुद से ही मतलब एक बार एक मैकेनिक के शॉप पे गया था, वही मेरे को करके दिखाया था। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो बना देते हो आप लोगों के लिए, आप लोगों का हेल्प हो जाएगा। तो अगर ये वाला ट्रिक आप लोगों को अगर पता है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि हम लोगों को पता है। और अगर आप लोगों को नहीं पता था और ये वीडियो देख के आप लोगों को नॉलेज आ गया है तो कमेंट करके वो भी बताना, मेरे को अच्छा लगेगा। देख सकते तो पूरा गर्मी में पूरा भीग गया हूँ। तो लाइक करना, सपोर्ट करना थोड़ा सा,
और बहुत लोग क्या करते हैं, वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब करो। तो सब्सक्राइब करने के बाद ही ऐसे ऐसे अच्छा सा वीडियो करने का मेरे को हिम्मत आएगा। तो चलो आज का वीडियो इतना तक ही था। बाय, और मिलते हैं और किसी दूसरे अच्छे से ब्लॉग पे।